Hello everyone, welcome back. My name is Pooja Rawat and in today's session, I'm going to discuss if a person from non-agriculture background can appear in this exam, can appear in the NABARD grade 8 2022 exam. Alright, so have you ever wondered or have you ever feared that you cannot appear in this exam since it is too technical for you, since you do not have any agriculture background and these ARD questions might be too technical for you to solve it, alright, or for you to clear this exam? Then I must assure you that this session is definitely going to change your mindset. Alright, so I have had the personal opportunity to talk to some candidates who have actually made it this year and they do not have any prior knowledge in agriculture and they do not have any, I would say, specialization in the agriculture, yet they could make it this year. So are you? Alright, you could, you can also make it to this exam, you can clear this very easily. So we'll be taking previous year analysis, previous year question papers. देखते हैं ARD में किस type के questions आए. तो what I've done is I have divided these questions into different sections. So let's see how many questions were technical, how many questions were general in nature, right? So I've divided these 40 questions in the section and we'll see how many questions were from which section. Alright. So first, if I would say that there are a number of questions from the schemes. Okay, so बहुत सारे questions होते हैं ARD section में जो कि directly schemes से पूछे जाते हैं. तो ये जो schemes हैं, let's discuss these schemes. कौन-कौन से schemes से question पूछे गए थे last year? So they have asked this question from Atal Bhujal Yojana. So Atal Bhujal Yojana पूछा गया था, तो यानी कि आपका Ministry of Rural Development भी आपको पता होना चाहिए. मैं बता देती हूँ आपको कुछ ministries हैं जो ARD specifically ARD section के लिए important है. So Ministry of Agriculture, Ministry of Rural Development, Ministry of Water Resources. ठीक है, ये वाली जो ministries है, जल शक्ति ministry जो है वो important है आपके लिए, right? So question था अटल भूजल योजना से. Then there was also a question from National Rural Livelihood Management. Then there was a question from Operation Green. Then they asked a question on E-Shakti. Okay, so this question was from NABARD annual report and this was also in the current affair previously. Then they were also question asked this question from the ENAM, alright, National Agriculture Market. Then there were two questions in Mudra from Mudra Yojana. They asked this question both in phase 1 and phase 2. Okay, Mudra Yojana se pucha tha. Then they also asked a question from Manrega scheme, alright. And then there was a question from the Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. Okay, so there were around 10 questions, I would say, from the scheme. So, okay, out of 40 questions, you got 10 questions from the scheme. So, you got the scheme. ARD ke, section, you can prepare 10 questions easily. If you prepare thoroughly schemes, ko prepare kar le. And these questions were not too difficult. Okay, so database question the. और बहुत ही सिंपल थे. अगर आप थोड़ा भी ओवरव्यू ले ले इस स्कीम का तो यू कुड इजीली आंसर दिस क्वेश्चन. अब क्या क्वेश्चन आया था ये हम डिस्कस करेंगे जब हम प्रीवियस एनालिसिस करेंगे, प्रीवियस क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे. ठीक है, तो डिटेल में वन बाय वन विल डिस्कस ईच क्वेश्चन सो दैट यू कैन हैव अ बेटर आइडिया लाइक कितनी डेप्थ में जाके आपको प्रिपेयर करना है. ऑलराइट, सो देयर वर अराउंड 9 to 10 क्वेश्चन फ्रॉम द स्कीम सेक्शन ओनली. देन सर्वे और सेंसस की बात कर लेते हैं. ठीक है, तो सर्वेज में अगर हम देखें तो देयर वाज अ क्वेश्चन फ्रॉम नेशनल अकाउंट स्टैटिस्टिक. ठीक है, देन दे एंड दे आस्क द शेयर ऑफ लाइवलीहुड, सॉरी द शेयर ऑफ लाइफ स्टॉक इन द जीवीए. देन देयर वाज अ क्वेश्चन ऑफ हैंडलूम सेंसस, दे आस्क द नंबर ऑफ रूरल वीवर्स, राइट. एंड दे ऑल्सो आस्क अ क्वेश्चन फ्रॉम द नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी 1988 जिसमें कि उन्होंने फॉरेस्ट कवर का कितना शेयर है, दे आस्क दिस कितना टारगेट है बेसिकली. एंड देन दे आस्क्ड अ क्वेश्चन फ्रॉम द एग्रीकल्चर सेंसस. ठीक है, तो देयर वाज अ 4 क्वेश्चन फ्रॉम द सेंसस पार्ट. सेंसस और सर्वेज अगर आप कवर कर लेते हैं मोटे मोटे, यानी कि आप एग्रीकल्चर सेंसस कवर कर लें, आप जो भी नेशनल अकाउंट स्टैटिस्टिक में जितना भी डेटा आता है एग्रीकल्चर रिलेटेड, लाइफ स्टॉक रिलेटेड, ये आप प्रिपेयर कर लें. देन जो भी रिपोर्ट्स, जो भी सर्वेज आपके रिसेंटली करंट अफेयर्स में, यानी कि इसको आप बेसिकली करंट अफेयर्स से भी डील कर सकते हैं कि करंट अफेयर अगर आप प्रिपेयर करें तो ये क्वेश्चंस जो है आप इजीली आंसर कर सकते हैं. दिस इज अ डायनामिक पार्ट. ठीक है, तो 2015 एग्रीकल्चर सेंसस लाइक 2015-16 दिस इज अ मोस्ट रिसेंट वन, तो उसमें से क्वेश्चन पूछा गया था. तो ये आपको सर्वेज और सेंसस जो है वो आपको प्रिपेयर करने हैं. तो अभी तक हमने देखा कि 14 क्वेश्चंस हो चुके हैं हमारे और ये टेक्निकल नहीं है. ठीक है,
देन रिपोर्ट्स की अगर मैं बात करूं, देयर वाज अ क्वेश्चन फ्रॉम द एमिशन गैप रिपोर्ट 2020. तो एमिशन गैप रिपोर्ट में दे आस्क्ड द लार्जेस्ट एमिटर ऑफ ग्रीन हाउस गैसेस, सो कार्बन डाइऑक्साइड आई वुड से, ऐसे कुछ क्वेश्चन था, लार्जेस्ट एमिटर ऑफ ग्रीन हाउस गैसेस. सो एमिशन गैप रिपोर्ट से ये क्वेश्चन आया था. दिस इज ऑल्सो अ करंट अफेयर बेस्ड क्वेश्चन. देन दे ऑल्सो आस्क्ड अ क्वेश्चन फ्रॉम द न्यू एजुकेशन पॉलिसी, ठीक है, जिसमें उन्होंने बेसिकली पूछा था कि प्रीवियस जो स्ट्रक्चर था एजुकेशन पॉलिसी का 10+2+3, उसको किससे रिप्लेस किया गया. ठीक है, इस तरीके का क्वेश्चन आया था. दैट इज ऑल्सो नॉट टू टेक्निकल, यू कैन इजिली आंसर दैट इवन इफ यू डू नॉट हैव एनी एग्रीकल्चर बैकग्राउंड, राइट. देन अगर पोर्टल्स की बात करें, देयर वाज अ क्वेश्चन फ्रॉम द चमन पोर्टल, लाइक चमन पोर्टल रिलेटेड टू विच एंड विच कैटेगरी. देन दे आस्क्ड अ क्वेश्चन फ्रॉम, दे आस्क्ड अ क्वेश्चन ऑफ लाइक ई ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म ऑफ ITC इज कॉल्ड व्हाट, ठीक है, जो ई चौपाल, बहुत करंट अफेयर बेस्ड क्वेश्चन नहीं है, आई वुड से बहुत पहले जो है ITC ने लॉन्च किया था ये प्लेटफॉर्म, पर स्टिल क्योंकि ई नैम वगैरह काफ़ी पॉपुलर था, काफ़ी न्यूज में रहा, तो दे ऑल्सो आस्क्ड दिस ई ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म ऑफ अ प्राइवेट कंपनी. देन दे ऑल्सो आस्क्ड अ क्वेश्चन ऑफ रिलेटेड टू ऐप. तो जो भी एक लास्ट सिक्स मंथ में और आई वुड से लास्ट वन ईयर में जो भी ऐप और पोर्टल आपके लॉन्च होते हैं वो इम्पॉर्टेंट होते हैं करंट अफेयर में, आपको वो कवर करने चाहिए. तो दे आस्क्ड क्वेश्चन ऑन लाइक विच ऐप वॉज लॉन्च फॉर वन राशन वन नेशन वन राशन कार्ड स्कीम, ठीक है, तो वो उन्होंने क्वेश्चन पूछा था. तो तीन क्वेश्चन हो गए आपके पोर्टल से, टू क्वेश्चन वर फ्रॉम द रिपोर्ट्स, फोर क्वेश्चन फ्रॉम द सेंसस एंड सर्वेज. एंड देन दे ऑल्सो आस्क्ड दिस क्वेश्चन ऑफ स्टेट रैंकिंग, ठीक है, तो स्टेट रैंकिंग से हमेशा हर साल दो या तीन क्वेश्चन पूछते हैं. So you have to know like which state is the leading producer of wheat or rice or cotton or vegetable producing state, food producing state. ठीक है, तो ये आपके जो भी leading states होते हैं वो आपको पता होना चाहिए. They ask this question from these types of ranking. ठीक है, so state ranking में they have asked a question like state having maximum number of FPOs. ठीक है, अब ये current affair में आपको नहीं मिलेगा, directly static में भी देखने को नहीं मिलेगा. But this data was there in the NABARD annual report of 2020. ठीक है, तो NABARD annual report is very important. उसमें जो भी आपके schemes हैं या data है, जो भी वो tabular form में present करते हैं वो काफ़ी important हो जाता है. And we have covered that report. ठीक है, तो उसमें ये data mentioned था, the state having maximum number of FPOs. They asked this. Then they also asked a question like state having maximum number of women run SHGs, like women run self-help groups. किस state में? So this was also there in the NABARD annual report only. Right, then they asked a question, major vegetable producing state, which state was the leading producer of the vegetables in the year 2020-2021. ठीक है, तो ये question उन्होंने पूछा था. तो तीन question हो गए आपके state ranking से. Alright, and now अगर हम ये सारे questions को add on करें तो there are around 20 questions. So ये 20 questions तो आपके non-technical हो गए, यानी कि 50% ARD का section का जो 50% है वो आप easily solve कर सकते हैं, आप easily आंसर कर सकते हैं विदाउट हैविंग एनी नॉलेज इन एग्रीकल्चर. आप कुछ भी मत पढ़ें, आप सिर्फ डायनामिक पार्ट पढ़ लें, आप करंट अफेयर्स, एग्रीकल्चर से रिलेटेड स्कीम, एग्रीकल्चर से रिलेटेड और एग्रीकल्चर रूरल डेवलपमेंट से रिलेटेड सारी रिपोर्ट, सारी सर्वेज, पोर्टल्स, ये सब कवर कर लें तो आप इजिली 18-20 क्वेश्चन जो हैं वो सॉल्व कर सकते हैं. ठीक है, लेकिन ये मैं आई वुड से एग्जैजरेशन होगा क्योंकि इट्स नॉट लाइक कि जो 20 क्वेश्चन है उसमें से आपको सारे के सारे आ ही जाएंगे. ठीक है, पर फिर भी अगर आप अच्छे से प्रिपेयर करेंगे तो आई थिंक 14-15 क्वेश्चन यू कैन ईजिली आंसर, क्योंकि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होते हैं. ठीक है, तो 15 क्वेश्चन अगर आप यहाँ से कर लेते हैं और बाकी अगर टेक्निकल पार्ट में देखूँ, टेक्निकल 20 क्वेश्चन हैं जो टेक्निकल थे, तो उसमें से 3 क्वेश्चन आपके फिशरीज से आए थे, 2 क्वेश्चन इरीगेशन से आए थे. Then there was 3 questions from the soil and water conservation, 1 question from the cropping system, 1 question from the basics of agriculture or agronomy ki jo definition hoti hai, branch of horticulture hai, branches of agriculture hai. Yahan se ek aur question hamesha aa jata hai, bahut easy topic hai, 10 minutes mein cover ho jayega aur ek question har bar aata hai. Theek hai, then they asked a question from the fertilizers, bahut bada topic nahi hai, ye bhi chhota sa topic hai, yahan se bhi ek ya do question har bar aata hai. Organic मेन्योर के बारे में पूछते हैं, मल्चर्स के बारे में पूछते हैं. ठीक है, फॉरेस्ट्री से 2 क्वेश्चन थे, अगेन बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था, प्लांटिंग सिस्टम पूछा था. ठीक है, तो अब टेक्निकल में भी अगर आपके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट पोर्शंस हैं, अगर आपके मान लीजिए 20-22 चैप्टर्स हैं, 20-22 टॉपिक्स जो उन्होंने मैंशन करें, उसमें से अगर आप 10
टू 12 मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स भी प्रिपेयर कर लेते हैं तो आप इन 20 क्वेश्चंस में 10 टू 12 क्वेश्चन इजीली टैकल कर सकते हैं, क्योंकि कुछ फिक्स्ड है, लाइक सॉइल से क्वेश्चन आना ही आना है, हर साल आता है, एक या दो क्वेश्चन हर साल आते हैं, ठीक है। ऑर्गेनिक फार्मिंग से कोई ना कोई क्वेश्चन आएगा, फर्टिलाइजर से आएगा, क्रॉपिंग सिस्टम से आएगा ही आएगा, ठीक है। देन बेसिक्स ऑफ एग्रीकल्चर से एक आध क्वेश्चन आएगा, हॉर्टिकल्चर से एक आध क्वेश्चन आएगा, तो ये क्या है आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, अगर आप इसको अच्छे से कवर कर लेते हैं तो आप बहुत इजीली एआरडी में 30 क्वेश्चंस इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो 40 में से 30 मार्क्स आप ये करते हैं, एक स्मार्ट स्ट्रेटजी अगर आप अपनाएं, ठीक है, आप डायनामिक पार्ट अच्छे से करें, ये टोटली डिपेंड करता है कि अगर आप देखिए आप एग्रीकल्चर में कंफर्टेबल है तो यू कैन इजीली कवर द एंटायर सिलेबस, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, बहुत ईजी भी नहीं है आई वुड से, लेकिन बहुत ज़्यादा आपका टाइम कंज्यूम नहीं करेगा। आप अगर प्रायर प्लानिंग कर लेते हैं, अभी जैसे आपके यू हैव सफिशिएंट टाइम, यू हैव अराउंड 3 months टू प्रिपेयर एग्रीकल्चर, तो आप इजीली जो है प्रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। बट इट्स नॉट लाइक कि अगर आपको एग्रीकल्चर में कोई नॉलेज नहीं है, कोई इंटरेस्ट नहीं है, आपको बिल्कुल समझ में नहीं आता, तो इट्स नॉट लाइक यू नॉट अपेयर इन दिस एग्जाम, यू कैन अडॉप्ट दिस स्ट्रेटजी विच आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन यू, ठीक है। तो आप डायनामिक पोर्शन कवर करें एंड देन यू कवर दीज इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स दैट हैज द ग्रेटर और higher probability of asking questions from these topics only. All right, तो ये topics अगर आप cover कर लेते हैं तो you can easily answer 30 questions from the ARD section. All right, so I guess आपको थोड़ा सा idea मिल गया होगा किस तरीके से आपको prepare करना चाहिए, और अगर आप non-agriculture background के students हैं तो आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, you can easily appear in this examination, you just have to adopt a smart strategy and you can easily clear this examination. A lot of opportunity for you in this section. All right, so the whole purpose of this session is just to make you comfortable, just to make you aware of the structure of the type of questions that has been asked in the examination, and it's to make you comfortable that yes, you can also make it to this examination, you can clear this this prestigious exam. All right, so this was all about today's session. I hope you like it. In case you have any queries, do post it down. And I'll share the resources in the next session. So I'll share the books and the topics and the resources and the sources from which you can actually prepare if you're preparing, if you're going for self-preparation, right? So you need to know what are the sources that you can prepare from. So I'll be sharing all these things in the next session. So be there and yeah, keep studying and keep smiling. Goodbye.